सो गाइज मेरे फाइनली मिंत्रा के सारे ऑर्डर आ चुके, तो मैंने इतनी ज़्यादा शॉपिंग कर ली, मैं क्या ही बताऊँ आपको। और 1 महीने से ये मैंने छुए ही नहीं पार्सल। आज मैंने कहा थोड़ा सा मैं टाइम निकालता हूँ और देखता हूँ कि फाइनली कैसे मेरे प्रोडक्ट्स आए हुए हैं। एंड सारी जितनी भी रिटर्न की डेट थी वो जा चुकी थी। इन केस अगर कोई भी साइजिंग या किसी चीज़ का प्रॉब्लम होता तो मेरा कुछ नहीं हो सकता था, और हो ही गया। जैसे कि आप देख रहे हो स्वेटर बहुत ज़्यादा लूज था। सो मैंने अपनी रील्स और प्लस आप लोगों के लिए ब्लॉग बनाना स्टार्ट कर दिया, और इसके पूरे हैं जो हर एक चीज़ आपको वहाँ पे मेरे फुल ब्लॉग में मिल जाएगा। ब्लॉग शूट करने के बाद से आई वॉज जस्ट प्लेइंग विथ माई हेयर्स ऑल्सो। एंड प्लीज़ गाइज सब्सक्राइब माई चैनल फॉर